D for dinosaur. A for Apple. B for Boy. C for Cat. yes. D for Dinosaur. E for Owl. elephant. F for Yeah, creating new table. fish. G for goat. Goat. गोट कैसे करती है? या और डायनासोर कैसे करता है? डायनासोर कैसे करता है? Any of the existing processing system we will create separate. हाँ. Low. और पिक Not medium. पिक Oh, yeah. पिक कैसे करता है? ऑइंक ऑइंक. हॉर्स करता है नहीं नहीं तो. अच्छा और क्या ना वो कैसे करते हैं? हाँ. और डक कैसे करती है? डॉग कैसे करते हैं? डॉग कैसे करते हैं? ये कौन सा कलर है? ये कौन सा कलर है? ब्लैक. वेरी गुड. ब्लैक. और ये कौन सा कलर है? ऑरेंज. और ये पिंक. और ये कौन सा कलर है? ब्लू. आपको ए लिखना आता है? ये जी लिखा है? हाय बोल दो. बाय बोल दो. बाय बाय बोल दो. बाय बाय. सी या. बोलो बाय बाय. सी या.